दोस्तों एक बार की बात है, एक चिड़िया थी, उसके बच्चे होने वाले थे, लेकिन उसे एक घोंसले की जरूरत थी। वह ढूंढते ढूंढते जंगल में जा पहुंची तो वहां उसने दो पेड़ दिखे। पेड़ नदी के किनारे पे थे। उसने पहले पेड़ से पूछा, मैं आपके पेड़ पे अपना घोंसला बना सकती हूँ? पहले पेड़ ने मना कर दिया। अब दूसरे पेड़ के पास पहुंची तो दूसरे पेड़ ने घोंसला बनाने की इजाजत दे दी। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद अचानक आंधी तेज और बाढ़ आ गई। जिसे पेड़ ने घोंसला बनाने से मना किया था वो उखड़कर जमीन पर आ गिरा। यह सब देखकर दूसरे पेड़ पर बैठी चिड़िया बोली, बहुत अच्छा हुआ तू गिर गया, तुझे बहुत घमंड था ना। जो दूसरे की मदद नहीं करते हैं उनके साथ ऐसा ही होता है। दोस्तों पेड़ ने बहुत ही शालीनता के साथ जवाब दिया, बहन मेरी जड़ें बहुत कमजोर थी, मैं जानता था कि मैं किसी भी वक्त गिर सकता हूँ, इसलिए मैं आपको मना कर दिया था, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मैं आपके और आपके नन्हे बच्चों के जीवन बर्बाद कर दूं।